अच्छा जी, जैसा आप लोगों को बताया था कि हम एक नया शेड यहाँ पे बना रहे हैं, वहाँ पे इंशाल्लाह ताला जो है वो मीट का काम स्टार्ट हो रहा है। लेकिन इशू आ रहा है बारिश का। बारिश रुकेगी तो हम काम स्टार्ट करेंगे ना। काम बस चल रहा है, कुछ जालियाँ वगैरह लग गई हैं, कुछ चीज़ें बन रही हैं, ये बनाना है पूरा सीमेंट का, चीज़ें वगैरह बन रही हैं, ये फ़र्श वगैरह ठीक होना है। लेकिन बस यहाँ पे जो मौसम है ना वो ज़रा साथ नहीं दे रहा। 4-5 दिन हो गए लगातार बारिश हो जा रही, सूरज निकला ही नहीं है। अब मसला ये है कि जो सीमेंट होती है उसको सूखने के लिए ज़ाहिर है सूरज चाहिए। ये वाली जो दीवारें बनती हैं इनको सूरज चाहिए। तो खैर अभी काम चल रहा है, इंशाल्लाह ताला जल्दी कंप्लीट हो जाएगा।